अरे अरे, ये देखो बच्चों, हमारे तो ड्राइवर ट्रॉली में क्यों बैठे हैं। और ये देखो बच्चों, ये तो ड्राइवर जेसीबी के ऊपर ही बैठा हुआ है। बच्चों, ये लोग उदास क्यों बैठे हैं। चलो बच्चों, हम इन ड्राइवर से पूछ लेते हैं कि ये ड्राइवर उदास क्यों बैठे हैं, अपनी गाड़ी को क्यों नहीं लेकर जा रहे हैं। चलो बच्चों। अरे ड्राइवर, आप लोग उदास क्यों बैठे हो। हम लोग मिट्टी की लोडिंग करने जाने वाले थे, लेकिन हमारा जेसीबी का टायर पता न कौन लेकर चला गया, और हम लोग मिट्टी कैसे भरेंगे। अच्छा ड्राइवर, आप चुप हो जाओ, हम देखते हैं कि आपकी जेसीबी की टायर सच में गायब हुई या नहीं। अरे हाँ, ये देखो बच्चों, ये तो सच में जेसीबी की तो टायर ही नहीं है। बच्चों, आप लोगों को पता है जेसीबी की टायर कहाँ गया होगा। अरे बच्चों देखो, चलो हम इसे रख देते हैं। अरे ड्राइवर, आप ठीक से बैठ जाओ। और ये क्या बच्चों, यहाँ तो ट्रॉली में एक ड्राइवर बैठे हुए हैं। चलो बच्चों, हम इस ड्राइवर को नीचे उतार देते हैं और इस ट्रॉली को इस ट्रैक्टर में अटैच कर देते हैं। तो देखो बच्चों, हमने ट्रैक्टर में ट्रॉली को अटैच कर दिया। तो बच्चों, अब हमारे ड्राइवर जाएंगे अपनी जेसीबी की टायर को ढूंढने। तो चलो ड्राइवर, आप लोग बैठ जाओ। ये चलो ड्राइवर, आप अपने ट्रक गाड़ी में बैठ जाओ। तो बच्चों, अब हमारे ड्राइवर जा रहे हैं अपनी जेसीबी की टायर को ढूंढने। तो चलो ड्राइवर। अरे रुको रुको ड्राइवर, अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक जेसीबी है। और ये क्या बच्चों, जेसीबी के नीचे तो टायर गिरा हुआ है। बच्चों चलो, अरे ये देखो बच्चों, ये तो टायर के ऊपर एक जेसीबी खड़ा हुआ था। ओ नो बच्चों, ये क्या, इसके तो टायर भी नहीं है। बच्चों, शायद ये हमारे जेसीबी का टायर है। नहीं बच्चों, ये तो हमारा जेसीबी का तो टायर ही नहीं है। बच्चों, ये किसके टायर हो सकते हैं, बताना बच्चों, यहाँ किसके टायर हैं। और ये देखो जेसीबी के तो टायर ही नहीं है। चलो बच्चों, इस टायर को हम अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं और इस जेसीबी को हम अटैच कर देते हैं टायर को। चलो, ये देखो बच्चों, हमने जेसीबी में टायर को अटैच कर दिए। लेकिन देखो बच्चों, ये जेसीबी कितना प्यारा हो गया। चलो बच्चों, इसे हम साइड कर देते हैं। बच्चों, पता ना हमारे टायर कहाँ हैं। चलो ड्राइवर, हम आगे चलते हैं। हमारी कोई हेल्प करो। अरे रुको ड्राइवर, ये देखो, ये ड्राइवर मिट्टी के ढेर में क्यों बैठे हैं। बच्चों, ये तो हमसे हेल्प मांग रहे हैं। चलो बच्चों, हम इस ड्राइवर से पूछ लेते हैं कि इन्हें हेल्प क्या चाहिए। अरे ड्राइवर, आपको हेल्प क्या चाहिए। अरे हमारा गाड़ी बहुत सारा था, मैं लेकर जा रहा था, और मेरा गाड़ी इस मिट्टी के ढेर में और मिट्टी के गड्ढे में देखो गिर गया है। देखो इधर देखो। अरे हाँ, ये देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत भारी गड्ढा है, और इस गड्ढे में देखो कितनी सारी गाड़ियाँ गिरी पड़ी हुई है। अच्छा ड्राइवर, आप यहाँ बैठो, हम आपकी गाड़ी को बाहर निकालते हैं। अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, और ये देखो एक एक करके हम चलो बाहर निकालते हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये तो ट्रैक्टर है। बच्चों, यहाँ तो बहुत सारे गाड़ियाँ गिर गई हैं। चलो हम एक एक करके बाहर निकालते हैं। अरे ये क्या बच्चों, ये तो मोस्टर कार है। वाह बच्चों, इसके तो एक टायर भी नहीं है। चलो बच्चों, पहले हम एक एक करके सारी गाड़ियों को बाहर निकालते हैं।
अरे ये देखो बच्चों, ये तो कितना प्यारा कार है। वाह बच्चों, ये तो सच में बहुत ही प्यारा कार है। देखो देखो बच्चों, ये तो रेसिंग कार है। चलो बच्चों, इसे भी हम निकाल देते हैं। देखो बच्चों, ये तो रेसिंग कार बहुत ही प्यारा है और इसके टायर भी नहीं निकले हुए हैं। चलो, अरे ये देखो बच्चों, इसमें तो एक टेम्पो भी गिरा हुआ है। और ये क्या बच्चों, इसके तो टायर भी निकले हुए हैं। चलो बच्चों, हम इसे बाहर निकालते हैं। अरे देखो बच्चों, इसमें तो कितने सारे टायर गिरे पड़े हुए हैं। चलो इसे भी बाहर निकालते हैं। चलो चलो, अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत सारे टायर है। चलो मैच करते हैं कौन किसके टायर है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो टेम्पो के टायर है। चलो इसे हम अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, और ये किसके टायर है? ये तो मोस्टर कार के टायर हैं। देखो बच्चों, और ये किसके टायर है बच्चों? चलो मैच करते। अरे इसके तो नहीं, अरे इसके तो सारे टायर लगे हुए, लेकिन ये है किसके टायर? बच्चों पता ना ये किसके टायर है। चलो बच्चों, इसे हम अपने ट्रॉली में रख लेते हैं। लेकिन बच्चों, हमारा तो जेसीबी का तो टायर ही नहीं मिला। जेसीबी का टायर कहाँ होगा बच्चों? चलो बच्चों, पहले हम इन सारे गाड़ी में टायर को अटैच करते हैं। चलो देखो बच्चों, हमने इस टेम्पो में टायर को अटैच कर दिया। अब ये टेम्पो देखो कितना प्यारा लग रहा है। बच्चों, अब इस मोस्टर कार में टायर को अटैच करते हैं। तो चलो देखो बच्चों, ये है मोस्टर कार का टायर। चलो अब इसमें अटैच करते हैं। अरे देखो बच्चों, हमने इस मोस्टर कार में टायर को अटैच कर दिए। वाह देखो बच्चों, ये तो बहुत ही प्यारा है। चलो बच्चों, हम इसे साइड कर देते हैं। और ये कार तो बहुत ही प्यारा है, लेकिन बच्चों इसका तो ट्रॉली नहीं मिला हमें। चलो बच्चों, शायद हमें इस मिट्टी के ढेर में कहीं दिख जाए। अरे बच्चों, ये क्या हो सकता है? अरे देखो बच्चों, ये तो टायर दिख रहे हैं। बच्चों चलो हम मिट्टी को हटा कर देखते हैं, शायद यहाँ कुछ दिख रहा है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो ट्रॉली लग रहा है। और ये तो ट्रॉली लग रहा है इस ट्रैक्टर के हैं। चलो बच्चों, हम इस ट्रैक्टर में ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। तो देखो बच्चों, हमें तो इतनी सारी गाड़ियाँ मिली, लेकिन बच्चों हमारा तो टायर ही नहीं मिला जेसीबी का। बच्चों, हमें आगे चल के टायर को ढूंढना पड़ेगा। चलो चलो ड्राइवर, हम आगे चलकर अपनी टायर को ढूंढते हैं। चलो हेल्प, हमारी कोई हेल्प करो। अरे अरे रुको रुको ड्राइवर, अरे ये क्या बच्चों, यहाँ तो जहाज और टेम्पो में एक्सीडेंट हो रखा है। बच्चों ये देखो, यहाँ तो ड्राइवर भी है। बच्चों चलो चलो, हम इस ड्राइवर को पहले बाहर निकालते हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये तो बुरी तरह से फंस गए हैं। अरे ड्राइवर, आपके साथ क्या हो गया है? अरे हम तो अपने टेम्पो को चलाकर जा रहे थे, अचानक ऊपर से ये लड़ाकू विमान आया और हमारे टेम्पो में लड़ गया और हम बहुत बुरी तरह से घायल हो गए हैं। प्लीज हमारी मदद करो। अरे ठीक है ड्राइवर, आप यहाँ बैठ जाओ, हम देखते हैं। अरे देखो देखो बच्चों, ये देखो, ये तो लड़ाकू विमान है और ये लग रहा है इस मौसम खराब होने की वजह से ये विमान इस टेम्पो में आकर लड़ गई है। अरे बच्चों चलो इसे हम देखते हैं, शायद ये अच्छा है या नहीं। अरे देखो बच्चों, ये तो बहुत ही अच्छा है, इसे कुछ नहीं हुआ है। लेकिन बच्चों ये क्या, इसके तो आगे वाले ही टायर नहीं हैं। बच्चों इसके आगे वाले टायर, अरे देखो बच्चों, इसके सेम टू सेम टायर हमारे ट्रॉली में है। तो चलो बच्चों हम देखते हैं। अरे ये तो नहीं है। अरे देखो बच्चों, चलो हम मैच करते हैं। अरे हाँ देखो बच्चों, ये तो मैच कर गया, ये तो इसी टेम्पो के टायर है। चलो इसे हम अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, हमने इस टेम्पो में टायर को अटैच कर दिए। अब ये टेम्पो देखो कितना प्यारा लग रहा है। तो चलो ड्राइवर, आपके तो टेम्पो बन गया। अब हम
चलते हैं अपनी टायर को ढूंढने। लेकिन बच्चों हमारा टायर तो मिला ही नहीं, लेकिन हमें बहुत सारे गाड़ी की मदद कर रही हूँ। तो चलो बच्चों हम अपने टायर को ढूंढते हैं। चलो चलो ड्राइवर। अरे अरे रुको रुको ड्राइवर। अरे बच्चों ये क्या, यहाँ तो एक गाड़ी ही पलट गई है। और ये क्या बच्चों, यहाँ देखो एक टायर है। अरे ये तो हमारे जेसीबी के टायर नहीं है बच्चों, पता ना ये किसके टायर हैं। और ये कार क्यों पलट गया है। अरे बच्चों लग रहा है बच्चों मौसम खराब होने की वजह से शायद ये पलट गया होगा। और पता ना ये गाड़ी किसके हैं। चलो बच्चों ये तो हमारे टायर ही नहीं है, पता ना ये किसके टायर हैं। चलो बच्चों इसे हम अपने ट्रॉली में रख लेते हैं। और ये कार देखो बच्चों बहुत ही प्यारा है, तो इसे हम यही छोड़ देते हैं और हम आगे चलते हैं अपनी टायर को ढूंढने। तो चलो ड्राइवर। अरे रुको ड्राइवर ये क्या, अरे यहाँ तो गाड़ी का एक्सीडेंट हो रखा है बच्चों। ये देखो हम तो अपने टायर को ढूंढने निकले थे, लेकिन हमें तो बहुत सारे गाड़ी का एक्सीडेंट करते हुए देखा है और हम बचाए भी हैं। चलो बच्चों हम इस बस को बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये क्या, देखो बच्चों इसकी तो बहुत बुरी तरह से एक्सीडेंट हो रखा है और इसके तो टायर भी आगे वाले नहीं है। चलो चलो बच्चों हम इसको भी हटाते हैं। अरे ये क्या बच्चों, इसके भी टायर नहीं है। बच्चों इस टैंकर के टायर कहाँ जा सकते हैं। और ये देखो बच्चों हमें तो अपने जेसीबी का टायर मिल गया। बच्चों हम तो ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए थे, अब जाकर हमें ये टायर मिला। चलो बच्चों अच्छा ही हुआ, हमें ये टायर पहले मिल जाता तो हम इन सारे गाड़ियों को कैसे बचाते। तो चलो बच्चों हम अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। लेकिन बच्चों इसकी टायर तो हमारे पास है बच्चों, देखो सेम टू सेम हमारे ट्रॉली में है और इसके भी टायर हमारे पास है। देखो बच्चों चलो चलो हम अपनी ट्रॉली से बाहर निकालते हैं। देखो बच्चों हमने इसमें टायर को अटैच कर दिए और इस बस में भी। तो देखो बच्चों हमने ऐसे करके बहुत सारी गाड़ियों को बचा लिए। बच्चों अब ये सारे गाड़ियाँ अपनी जगह जा सकते हैं। और ये देखो बच्चों ये तो ड्राइवर ही पलट गए हैं। तो चलो ड्राइवर आपके कौन सी गाड़ी है। मेरा तो ये बस है। अरे वाह देखो बच्चों इस ड्राइवर के तो बस मिल गए। तो चलो आप लोग निकलो। देखो बच्चों हमने कितने सारे गाड़ियों को बचा लिए। चलो चलो ड्राइवर आप भी निकलो। देखो बच्चों हमने अपनी टायर को ढूंढ लिए, अब हम अपने जेसीबी में चलो इसे अटैच करते हैं। चलो ड्राइवर आगे चलो। देखो बच्चों हम लोग आ गए, अब इस जेसीबी में टायर को अटैच करते हैं। चलो देखो बच्चों हमने इस जेसीबी में टायर को अटैच करते हैं। चलो देखो बच्चों हमने इस जेसीबी में टायर को अटैच कर दिए, अब हमारा जेसीबी तैयार हो गया है। तो चलो ड्राइवर अब आप लोग जाओ मिट्टी की लोडिंग करने। चलो बच्चों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।